अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम अशफाक एंड यू वाचिंग टू इंडियन एनिमल अड्डा। आज दोस्तों माशाल्लाह मैंने आपके लिए फिर से नया कंटेंट लेकर आया हूँ जो कि बहुत खूबसूरत कलर के और माशाल्लाह बहुत ही अच्छी साइज़ के बकरे हैं। दोस्तों आप जो कि स्क्रीन के ऊपर आपके देख रहे हैं माशाल्लाह ये सारे के सारे ही तोतापरी बकरों का लॉट है। और दोस्तों मैं आपको इसके साथ में डिटेल्स शेयर करूँगा और साथ ही साथ दोस्तों इनकी मैं लोकेशन भी आपको शेयर कर दूँगा। और स्क्रीन के ऊपर तो दोस्तों आपके डिटेल्स नज़र आ ही रही होगी, जैसे कि आपको दिख रहा है 2 दांत के दोस्तों ये बच्चे, 2 से लेके 8 दांत तक के ये बच्चे आएंगे माशाल्लाह। और दोस्तों इनके अंदर वज़न की पट्टी की बात करेंगे ना तो दोस्तों इसमें कुछ बकरे 50 किलो के भी है और माशाल्लाह कुछ बकरे 60, 68, 70 किलो के भी बकरे हैं माशाल्लाह। तो जैसे कि दोस्तों आप लोगों की आपकी चॉइस क्या है, आपको पसंद करना है। सिंगल बकरों के लिए आप कॉल ना करें क्योंकि ज़्यादातर दोस्तों ये पूरा बकरे का लॉट एक साथ देना है। अगर आप सिंगल बकरे के लिए कॉल करते हो तो आपको उसका प्राइस कुछ अलग भी मिल सकता है। जैसे कि दोस्तों आपने आपके स्क्रीन के ऊपर कॉन्टैक्ट नंबर देख सकते हो माशाल्लाह, ये अब्दुल रज़ाक भाई का कॉन्टैक्ट नंबर है। और जिस किसी भाई को इंटरेस्टेड हो, आप अब्दुल रज़ाक भाई को तो ऑलरेडी माशाल्लाह जानते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों अगर किसी भाई को कुछ भी डाउट हो तो मुझे पर्सनली डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरे जीमेल एड्रेस के ऊपर मुझसे कांटेक्ट कर सकता है। जीमेल एड्रेस आपके नीचे लिंक के अंदर मैंने मौजूद कर दिया हो। और दोस्तों आप इन बकरों को देखिए माशाल्लाह, सारे बकरे बहुत ही खूबसूरत है और बहुत ही यूनिक कलर के हैं माशाल्लाह। बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है तोतापरी के अंदर। तो प्लीज़ दोस्तों देरी ना करें इंशाल्लाह और जल्द से जल्द कॉल करें ताकि आपकी चीज़ आपके दरवाजे तक आ सके। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर ले, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। जज़ाकल्लाह।